अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों जी मशीन आपको मैं चेक करवाता हूँ। आज इसको रिपेयर करके दिखाता हूँ इसको किस तरह रिपेयर किया जाता है और इसमें अगर ये मसला आ जाए तो इसे किस तरह रिपेयर करना है। इसे मैं ऑन कर लेता हूँ। ये देखें, ये मशीन चल पड़ी है। इसमें आवाज़ सुन सकते हैं आप किस तरह आवाज़ आ रही है। ये देखा दोस्तों आपने, ये आवाज़ भी कर रही है और ज़ोर भी नहीं लगा रही। अगर इसके ऊपर एजिटेटर को घुमाएं इस फूल को तो ये भी आवाज़ देता है। जैसा कि दोस्तों आपने देखा है इसमें ये मसला है। तो इस तरह वॉशिंग मशीन का कोई प्रॉब्लम हो या किसी ड्रायर मशीन का या किसी वाटर पंप का, आपको मेरे चैनल पर बहुत सी ऐसी वीडियोस मिलेंगी जिनके ज़रिए आप बहुत कुछ सीख सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर वीडियो देखते रहें तो आप एक शॉप भी बना सकते हैं जो कि लोगों को काम करके दे सकते हैं। चैनल मेरे पर बहुत मुफीद वीडियो होती हैं, बगैर वक्त ज़ाया किए मुकम्मल आपको इन्फॉर्मेशन दी जाती है। चलते हैं, आप वीडियो शुरू करते हैं। जल्दी से आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हम दोबारा भी मिलते रहें और आपको अच्छी अच्छी वीडियो दिखाते रहें, और बेल आइकॉन को भी ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लें ताकि मैं जब भी नई वीडियो अपलोड करूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। इसका दोस्तों गियर बॉक्स लगता है ख़राब हो चुका है। अब इसे मैं ओपन करता हूं, ऊपर से एजिटेटर को हटाता हूं, इस फूल को, फिर देखते हैं नीचे क्या मसला है इसमें। हमने पहले ये कैप जो लगी हुई है ऊपर, इसको निकालना है पेचकस की मदद से। ये देखें, ये कैप निकल गई। नीचे एक बोल्ट लगा हुआ है 10 नंबर का, चीज़ निकाल लिया, ओपन कर लिया। ये 10 नंबर का होता है। अब एजिटेटर को ऊपर निकालना है दोनों हाथों से पकड़ के। ये देखें, ये दोस्तों निकल आया है। अब नीचे रह गया इसका रूटर, और इसमें गियर बॉक्स लगा हुआ है, इसमें रूटर नहीं लगा। ये है इसके गियर बॉक्स में। और ये दोस्तों इसकी हट नहीं रही ऊपर से कौन, इसे हम पुलर से निकालते हैं। दोस्तों जैसा कि आप इस गोट को देख रहे हैं, ये गोट काट के निकालनी पड़ी है क्योंकि ये पुलर से भी नहीं निकली। इसमें जंग बहुत लगा हुआ था, और ये इसके नीचे ये स्टील की वाशर होती है, ये संभाल लेनी है, ये भी काम आएगी। गियर बॉक्स ओपन करने के लिए इनको निकालना लाजमी था क्योंकि गियर बॉक्स को नीचे जाना होता है। ये गोट और ये वाशर नीचे नहीं जाने देती। इसका दोस्तों गियर बॉक्स ओपन करने के लिए सबसे पहले इसे के बैक साइड पे ये प्लेट लगी होती है, इसके पेच ओपन करने हैं, और इसके बाद हमने और भी इसके हिस्से जो ओपन करने हैं। उसके बाद हम इस गियर बॉक्स को निकाल सकते हैं बाहर। जैसा कि आप देख सकते हैं वो गियर बॉक्स लगा हुआ है, ये वाला गियर बॉक्स। नीचे भी कोई जगह नहीं है इसके कोई चाबी वगैरह लगाने के लिए, इसलिए हमको इसकी फिटिंग को ओपन करना पड़ेगा। तो वो इस तरह है कि हम इसके हिस्से वाले पेच भी ओपन करेंगे। ये पेच लगे होते हैं, ये साइडों पे, इस तरफ भी, ये सारे पेच ओपन करेंगे। ये मैं जल्दी से ओपन कर लेता हूँ और उसके बाद आपको दिखाते हैं। और अब इस सामने वाली साइड पे आप अगर देखें तो इनमें 2 पेच लगे होते हैं, इन सुराखों में, एक इस सुराख में और इस सुराख में। इसे लंबे पेचकस की मदद से हमने ओपन करना है। जहाँ मैं आपको दिखाता हूँ, शायद नज़र आया आपको, इसके सामने पेच लगा हुआ है अंदर। ये पेच ओपन करना पड़ेगा, इधर से भी और इधर से भी। ये पेच लाजमन ओपन करने हैं, वो लंबा पेचकस लेना है। तो मैं इनको ओपन करता हूँ। दोस्तों इन पेचों को खोलने के लिए लंबा पेचकस मेरे पास मौजूद नहीं है, तो मैंने ये एक राड लिया था, इसको मैंने पेचकस की तरह आगे से बना लिया है। अब ये पेच आराम से खोल देगा। आप भी इसी तरह जुगाड़ लगा सकते हैं, कोई भी पेच वगैरह खोलना हो तो इसी तरह खुल जाता है बहुत आसानी से। दोस्तों इसके पेच मैंने ओपन कर लिए हैं सारे। अब इसका जो बेल्ट है ये भी उतार देना है, ये गियर बॉक्स के ऊपर से उतारना है। ये पैप ओपन करने से पहले
ये 2 पेच ओपन करने हैं। ये दोस्तों हमने निकाल लिया है। ये पैप को स्मद लगा हुआ होता है, जिसकी वजह से ये पैप इससे ऊपर उतरता नहीं है इस गोट से। तो इसको इससे अलग करने के लिए 2 प्लास लेने पड़ेंगे आपको। ये एक प्लास इधर से पकड़ लेना है, दूसरे प्लास से इसके ऊपर से हल्का हल्का सा घुमाना है, नॉर्मल सा चारों तरफ से, तो ये लूज़ हो जाएगा। जैसे ये देखें, ये इसी तरह आप इसको बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। दोस्तों इसको ऊपर उठाने से पहले हमने ये वाला पैप भी उतार दिया है, बेल्ट भी उतार लिया है और ये पेच भी ओपन कर लिए हैं। और अब इसको ऊपर उठाना है बहुत आराम से। ये देखें ऊपर हो जाएगा। इसे एक साइड पे कर लेना है ताकि इसकी जो वायरिंग है वो ना टूटे। यहाँ से आप देख सकते हैं इसकी वायरिंग किस साइड पे है, ठीक है, उस साइड पे इसकी वायरिंग है, तो उस साइड से हमने बहुत हिफाजत से कर लेना है। अब दोस्तों स्क्रू ड्राइवर की मदद से मैं इसके ये पेच ओपन करूँगा तो ये फिर बाहर आएगा। ये दोस्तों इसके ये पेच मैंने ओपन कर लिए हैं। अब ये इसको बाहर निकाल लेना है। ये देखें आराम से बाहर आ गया, ठीक है। अब ये नया लगाना है, नया लाकर ये मैं लगाऊंगा, फिट करूंगा। और ये पेच हमने वैसे ही लगा देने हैं ताकि महफूज रहें। ये देखें दोस्तों, ये गियर बॉक्स मैं नया ख़रीद कर लाया हूँ, इसकी ये गोट भी नहीं लाया हूँ। और अब इसको फिट करते हैं। ये दोस्तों 2 क्वालिटी में होते हैं गियर बॉक्स, एक अच्छी क्वालिटी का होता है, एक हल्की क्वालिटी का। ये मैं अच्छी क्वालिटी का लेकर आया हूँ, ये बेहतरीन है। और इसके अंदर गरारियाँ होती हैं जो इसको घुमाने से ऊपर शाफ्ट को घुमाती हैं। अब इसको वैसे ही फिट करना है जैसे पहले हमने इसको निकाला था, उसी तरह ऐसे रख कर हम ऊपर मशीन के ये पेच अच्छी तरह टाइट कर देंगे। तो ये इसका आसान सा तरीका है इसका फिट करने का, कोई मुश्किल नहीं होती है इसमें। मुश्किल सिर्फ आपको लग सकता है तो इसकी बॉडी के पेच ओपन करने मुश्किल लग सकता होगा, बाकी इसमें कोई मुश्किल काम नहीं है। ये इसी तरह फिट कर देना है जिस तरह इसको ओपन किया था, और इसके ऊपर ये बॉडी भी इसी तरह लगा देनी है जिस तरह पहले ही इसको ओपन किया था। ये देखें ये पेच भी मैंने लगा दिए हैं, जिस तरह ओपन किए थे उसी तरह ये लगा दिए, फिट कर दिया है। अब सबसे पहले इसका बेल्ट हम लगाते हैं। ये बेल्ट जो भी इसका नंबर होता है वही बेल्ट इस पर लगाना होता है, कोई और लगाएंगे तो मोटर के पेच ओपन करके एडजस्टमेंट करनी पड़ती है। मैं पहले मोटर की पुली के ऊपर बेल्ट चढ़ाता हूँ, उसके बाद ये गियर बॉक्स की पुली के ऊपर लगा के इसको घुमाना है थोड़ा सा, और ये बहुत आराम से जो है बेल्ट बैठ जाएगा। ये देखें बिल्कुल लेवल में है। अगर इसकी कोई एडजस्टमेंट करनी हो तो मोटर की जो पुली है इसको ऊपर नीचे कर सकते हैं। ये वायरिंग हमारी उसी तरह है, इसको हम ने नहीं छेड़ा था ना खोला था। ये पाइप हमने खोला था, ये पाइप उसी तरह हमने लगा देना है समाध लगा के ही। ये ड्रेन का जो प्लास्टिक का पाइप है इसके ऊपर हमने समाध लगा के तो ड्रेन का पाइप उस पर इसके चढ़ा देना है। तो ये काम भी हमारा हो चुका है। अब इसको पेच लगाते हैं और इसके बाद ये प्लेट जो है बैक प्लेट ये भी लगाता हूँ। ये दोस्तों तकरीबन ये काम हमारा नीचे से मुकम्मल हो चुका है मशीन का। और इसके बाद ऊपर एजिटेटर को फिट करना है जो इसका फुल होता है, और इसके बाद आपको इस मशीन को चलाकर भी दिखाऊंगा कि ये कैसा वर्क कर रही है। जैसा कि ये सामने अच्छी तरह इसकी सफाई कर लेनी है और इधर साइडों पे आपने स्मद लगा लेनी है, स्मद बॉन्ड, ताकि इधर से पानी वगैरह ना जाए। दोस्तों मेरे चैनल पर आपको हमेशा अच्छी ही वीडियो मिलेंगी देखने को जो कि कारआमद होती हैं, काम वाली, और टेक्निकल या इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स, और उनमें झूठ नहीं होता, कभी भी मैंने गलत बयानी नहीं की होती। जो भी मैं वीडियो बनाता हूँ आपको हकीकत ही बताता हूँ ताकि आपको फ़ायदा हो, आपका टाइम ज़ाया ना हो। तो आप मेरे चैनल को देखते रहा करें, इसमें बहुत मालूमाती वीडियोस मौजूद हैं और इसकी प्लेलिस्ट में भी आपको वीडियो मिल जाएंगी काफ़ी आसानी से। हर चीज़ की अलग-अलग वीडियो जो हैं वो वहाँ पड़ी हुई हैं। ये दोस्तों एजिटेटर को इसके ऊपर बिठा लेना है, जैसे गोट मैंने इसके अंदर बिठा दी है इसी तरह आपने भी इस तरह लगानी है और इसको ऊपर फिट कर देना है।
जैसे ही ऊपर रख कर थोड़ा सा हम इसको घुमाएंगे, ये उसको शाफ्ट के ऊपर बैठ जाएगा। और ये देखें, ये किनारे बिल्कुल बराबर हैं, नीचे नहीं होना चाहिए। अगर एजिटेटर ये फूल जो होता है ये नीचे होगा इस किनारों से, तो नीचे वाशर रखनी पड़ती है हमको, जैसे कि पहले भी हमने इसके नीचे से वाशर निकाली थी। लेकिन ये बिल्कुल परफेक्ट है, ये फूल जो है ये बिल्कुल बराबर है। ये वाशर मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये इसकी ज़रूरत हमें नहीं है, ये मैं साइड पे रख लूँगा और इसी तरह इसको फिट कर दूँगा। जैसे कि ये 10 नंबर का एक बोल्ट ऊपर लगाया होता है, ये उसी तरह हमने टाइट कर देना है ताकि एजिटेटर बाहर को ना आए। यहाँ दोस्तों आपको एक अहम बात बताता चलूँ कि वॉशिंग मशीन के रूटर और गियर बक्स क्यों ख़राब होते हैं। जब आप इसमें कपड़े धोने के लिए डालते हैं, वॉश करने के लिए, तो उनको अच्छी तरह झाड़ कर डाला करें, क्योंकि उनमें गर्दो गुबार होता है, मिट्टी और रेत वगैरह, जो कि सील को ख़राब करके रूटर को ख़राब कर देते हैं। जैसा कि अब ये फिट हो चुकी है, अब इसको मैं ऑन करके भी आपको दिखाता हूँ। ये देखें जी दोस्तों, जैसे ऑन किया ये ज़बरदस्त परफेक्ट चलने लग गई है, ना कोई आवाज़ है और ज़ोर भी अच्छा भला है। ये देखें, एजिटेटर को रोकता हूँ, ये रुकता नहीं है, ये बहुत ज़बरदस्त हो चुकी है। इसी तरह आप ही अपने घर में अपनी वॉशिंग मशीन को अच्छी तरह रिपेयर कर सकते हैं, चाहे वो प्लास्टिक बॉडी है, चाहे लोहे की बॉडी में है, मेटल की बॉडी में या स्टील की बॉडी में। तो इनका ये रिपेयरिंग बहुत आसान होती है। और एक और अहम बात इसके ये टाइमर की, जब आपको इसको ऑन करते हैं, इस टाइमर को आपने सिर्फ ऑन करना है, इधर घुमाना है, इसको ऑफ़ नहीं करना। ऑफ़ ये खुद ब खुद होएगा, इसको जैसे मर्ज़ी आप ऑन ऑफ़ कर लें, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब भी ऑफ़ करनी है उस बटन से, और इस टाइमर से जो आपने ऑफ़ नहीं करनी, इससे हमेशा ऑन ही करनी है। ऑफ़ ये खुद ही होगा, इसे आपने ऑफ़ नहीं करना। ये थी दोस्तों हमारी आज की वीडियो, यकीनन आपको पसंद आई होगी। इसे लाइक ज़रूर करें और शेयर भी करें। फिर मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।